आई हाँ चालू गयो। हाँ बोलो। हेलो, राम राम जी। राम राम सर। मैं आज गोडू बुज्जो के क्षेत्र में आई हूँ और आई प्लस और आई केयर कोई शानदार रिजल्ट मिल गया तो ठीक करे मैं वो करो। आई प्लस रिजल्ट ऐसो है जी, हाँ मन लेते ने आज 15-20 दिन ही है। अच्छा मेरे बहुत अच्छा फायदो है, 50% फायदो है। करके मेरे बीमारी है एलर्जी की, अच्छा सांस दम की बीमारी, हम्म इसमें बहुत फायदो मिली, मैंने 50% फायदो मिली। अच्छा अच्छा फिर भी और मैं पोस्ट इन लिए पोस्ट यूज करे हो, अच्छा वो अच्छा पोस्ट मेरा आधा कम है। अच्छा अच्छा जैसे खुराक में 1 किलो ले तो 50 500 ग्राम में आएगी। अच्छा बहुत अच्छा रिजल्ट है आई प्लस। अच्छा अच्छा और कितना दिन में आ रहे होते? मैंने 20 दिन है जी। अच्छा अच्छा और 20 आई दिन कॉफी में और आई प्लस दोनों ले रहा हाँ दोनों आई प्लस और आई कॉफी दोनों ले अच्छा बहुत अच्छा रिजल्ट है। अच्छा शरीर में बहुत ही फायदो है, एनर्जी है शरीर के में बहुत ही बढ़िया और बहुत फायदो है। अच्छा ज्यादा से ज्यादा इन्हें यूज करें हम्म तो बहुत स्वास्थ्य के लिए बढ़िया चीज है। और समाज में क्या कहना चाहते हैं? समाज में और गण समाज आई प्लस ने आई कॉफी ने यूज करो तो घर पूरा स्वस्थ रहे अच्छा और बहुत अच्छा रिजल्ट है। कोई हरी बीमारी किसी प्रकार की समझ बीमारी है जबकि यूं करके नाम है मेरा नाम हनुमान राम है। अच्छा वो क्षेत्र वो जिया गांव के नाम है गांव है गोड़ू ये चक 5 ये समय अच्छा अच्छा गोड़ू निवासी हमें बहुत आई प्लस और आई कॉफी को बहुत अच्छा रिजल्ट है। अच्छा ठीक है धन्यवाद।